कल पूरी रात में सो नहीं पाया क्योंकि रात भर था मच्छरों ने तांडव मचाया, इसलिए मैंने मंगाए 3 गैजेट्स और लास्ट वाला तो मच्छर भी मारता है। सबसे पहली है ये सोलर लाइट जो जलेगी जादू की शक्ति से, मेरा मतलब धूप से। तो इसको गमले में ऐसे लगा दो और अब ये दिन भर चार्ज होगी और रात का जुगनू की तरह चमकेगी। और अगला गैजेट है मेरे दिल के बहुत करीब, हमारा राम मंदिर। इसको प्लग से कनेक्ट करते ही ये जगमगा उठता है। तो अब आप भी बोलो जय श्री राम। और लास्ट में है मेरी मेन समस्या का समाधान, ये लैंप जो लाइट का काम तो करता ही है, साथ ही इसमें से इलेक्ट्रिक शॉक भी निकलता है जो मच्छरों का सफाया कर देता है। तो मैंने तो अपने घर से सारे मच्छरों को भगा दिया। और क्या आपने दबा दिया टैग मास्टर का सब्सक्राइब बटन?